हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आई होप आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी यहाँ पे अच्छी हूँ, स्वस्थ हूँ। फ़िलहाल मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि जो अ, पानी पीते पीते पूरी बोतल खाली हो गई, बट मेरी ये हिचकी जो है ना, तो पता नहीं क्या हो गया है। आधे घंटे से हिचकी हो ही रही है। कुछ भी ट्राई कर लिया, कुछ भी खा लिया, पेट एकदम भर गया है पानी पी पी के, लेकिन फिर भी हिचकी का कोई ये अंत ही नहीं है। पता नहीं कैसे ये हिचकी मेरी कम होगी। हिचकी करते करते मेरे पेट में दर्द होने लग गया। अरे बाबा, इतना हिचकी! क्या आप लोगों को भी इतनी हिचकी आती है तो कितनी देर तक रहती है? मेरी तो बहुत बहुत देर तक रहती है, बहुत ज़्यादा देर तक। मैं तो परेशान होने लगती हूँ अंत में। देखिए, बोलने टाइम में भी मुझे बीच में हिचकी आ जाती है, तो थोड़ा सा तकलीफ़ में हो जाती हूँ मैं। जब मेरी हिचकी आती है ना, तो कम नहीं होती है, जल्दी जाती भी नहीं रहती है। देखिए, कभी कभी तो बहुत ज़ोर ज़ोर से होने लग जाती है कि मतलब कुछ आप बोल नहीं पाएंगे। 2 वर्ड बोलेंगे कि आपको हिचकी चालू हो जाएगी। तो मैं सोची मैं लाइव कर लेती हूँ, लेकिन तब से इतनी हिचकी आ रही है, मैं लाइव में आ नहीं पा रही हूँ ये हिचकी के चलते। और पानी की बोतल भी पूरी ख़त्म हो गई है, पेट मेरा भर के एकदम फूल गया है, लेकिन फिर भी हिचकी कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। अब क्या करूँ समझ में नहीं आ रहा। हिचकी का क्या क्या उपाय होता है? क्या आप लोगों को पता है हिचकी कम कैसे किया जाता है, या फिर बंद कैसे होता है हिचकी? आप लोगों को कुछ पता हो, कोई आइडिया हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मुझे तो आवाज़ भी ज़ोर से आती है ना, हिचकी आती है तो कोई बात नहीं, हिचकी आ रही है, लेकिन उसके साथ साथ आवाज़ इतनी ज़ोर होती है कि जो सामने वाला बोलता है कि जो मतलब कितनी ज़ोर से हिचकी ले रही है। तो ये मेरा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। ये मेरा बहुत शुरू से ही ये ऐसा है प्रॉब्लम। हिचकी भी मुझे बहुत ज़ोर से आती है, कभी ठीक है, धीरे आती है। हिचकी करते करते मेरा कभी कान में दर्द, पेट में दर्द, नहीं देखिए बोलते बोलते मतलब हिचकी से इतना ज़्यादा मैंने सोचा कि जो बेटे को सुला लूँगी, थोड़ा लाइव आऊँगी। बेटा तो मेरा सो गया है, देख सकते हैं आप। देखिए, वो सोया हुआ है, बट मैं लाइव नहीं आ पा रही हूँ। जब तक मेरी हिचकी बंद नहीं होगी तब तक मैं लाइव आ नहीं पाऊँगी। तो क्या करूँ मैं, समझ में नहीं आ रहा। बहुत ज़्यादा। और थोड़ा सा और पानी भर ही लेती हूँ, थोड़ा सा और पानी भर के। फिर से मैं बोतल भरने जा रही हूँ, थोड़ा सा और पानी पी के देखती हूँ क्या होता है, हिचकी बंद होती है कि नहीं। एक सेकेंड। हिचकी हिचकी हिचकी। बस बस बस। पानी पीते पीते भी हिचकी आ जाती है। कितना पानी पीऊँ गाइस? पानी पीते पीते तो मेरा पेट एकदम भर के एकदम फूल गया है। अब मुझसे नहीं पिया जाएगा, बहुत हो गया पानी। आई होप आस्ते आस्ते थोड़ा कम लग रहा है मुझे। थोड़ी सी तो राहत मिली, थोड़ी सी।
तो मैं हाँ फाइनली लग रहा है कि जो हाँ अब चला गया हिचकी। तो हाँ हाँ चला गया, अब नहीं आएगा, अब हो गया। फिर आएगा, कल परसों में आएगा फिर हिचकी। मुझे हिचकी ज़्यादातर आती रहती है, पता नहीं कौन याद करता है। बोलते हैं ना हिचकी आती है तो कोई याद करता है आपको। तो मुझे तो सिर्फ इतना ही पता है कि पानी पीने से हिचकी कम हो जाती है। फ़िलहाल तो बहुत पानी पी चुकी थी, तो लास्ट में जब मैं रिकॉर्डिंग पे आई तब जाके पानी पी तो कम हुआ, नहीं तो उससे पहले तो मैं पानी पीते पीते परेशान हो गई थी। हिचकी मेरी कम ही नहीं हो रही थी। तो फाइनली अभी मेरी हिचकी बंद हो गई है। धूप भी काफ़ी खिली खिली है, अच्छी लग रही है धूप। देखिए मेरे बिस्तर पे धूप आ रही है, देखिए। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों की हिचकी कैसे जाती है। अगर आती है तो किस चीज़ का आप यूज़ करते हैं, क्या उपाय करते हैं जिससे आपकी हिचकी बंद हो जाती है। तो ये मुझे प्लीज़ ज़रूर बताइएगा, मैं आप लोगों का रिप्लाई ज़रूर करूँगी। मेरा तो फ़िलहाल हिचकी का यही उपाय है कि मैं पानी पीते पीते ही हिचकी को बंद करती हूँ। कभी तो 1-2 बार में बंद हो जाता है हिचकी, लेकिन कभी कभी बहुत टाइम ले लेता है। तो फ़िलहाल मेरा हिचकी पर ये व्लॉग था। तो चलिए, तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग पे, तब तक के लिए बाय बाय बाय।